दुनिया का सबसे महंगा और नायाब परिंदा जो दुनिया भर में मिलता तो है लेकिन नायाब सिर्फ पाकिस्तान में है, जिसके शिकार के लिए खलीजी ममालिक के बाशिंदे सिर्फ पाकिस्तान का रुख करते हैं। पाकिस्तान के सूबे बलोचिस्तान में पाए जाने वाले इस परिंदे का नाम तलोर है। तलोर मिस्र में दरियाए नील से लेकर चीन और मंगोलिया तक फैला हुआ है। ये इसराइल, उर्दन, लबनान, सऊदी अरब, यमन, ओमान, मुत्तहिदा अरब अमारात, बहरीन, कतर, कुवैत, शाम, इराक, अफगानिस्तान, भारत, आर्मीनिया, तुर्कमेनिस्तान, उज्बेकिस्तान, ताजिकिस्तान और रूस में पाया जाता है। पूरी दुनिया के 50% तलोर सिर्फ काजाकिस्तान में पाए जाते हैं। ये परिंदे सर्दियों में जुनूब से शुमाल की तरफ हिजरत कर जाते हैं। पाकिस्तान के सूबे पंजाब के चोलिस्तान सहरा में आने वाले ये परिंदे चीन से हिजरत करके आते हैं। ये परिंदे वस्त सितंबर से लेकर साल के आखिर तक हिजरत करते रहते हैं। वस्त अक्टूबर से लेकर वस्त नवंबर तक इन परिंदों की हिजरत उरूज पर होती है। लेकिन अब इनके बारे में कहा जा रहा है कि अब ये नस्ल खतरे में है, क्योंकि बहुत से जंगली हयात की बैनुल-अक़वामी तंजीमों ने तलोर को खतरे से दोचार और गैर महफूज करार दे दिया है। इन तंजीमों में इंटरनेशनल यूनियन फॉर कंजर्वेशन ऑफ नेचर भी शामिल है, जिन्होंने 2016 में एक रिपोर्ट जारी की थी, जिसके मुताबिक 2014 में एक अंदाजे के पेशे नजर पूरी दुनिया में तलोर की 78,960 से लेकर 97,000 तक तादाद है। ये बात काबिल जिक्र है कि 20 साल में इन परिंदों में 30 से 50% कमी हुई है। चूँकि पाकिस्तान में जंगली हयात के तहफ़्फ़ुज़ के जिम्मेदार सूबे हैं, लिहाजा पाकिस्तान के 3 सूबे तलोर के कंट्रोल शिकार की हामी भी हैं। जबकि खैबर पख्तूनख्वा सूबे ने दिसंबर 2016 में तलोर के शिकार पर मुकम्मल पाबंदी आयद कर दी थी। लेकिन एक तरफ ये भी कहा जाता है कि पाकिस्तान में हर साल 25 से 30,000 परिंदे हिजरत करके आते हैं, जिनके शिकार के लिए हर साल अरब शहजादे पाकिस्तान का रुख करते हैं। लिहाजा अगर हुकूमत अरब शहजादों को सालाना 3,000 परिंदे शिकार करने की इजाजत दे भी दे तो इससे तलोर की आबादी में फर्क नहीं पड़ेगा। अरब से आए हुए शिकारी चोलिस्तान और बलोचिस्तान में शिकार खेलते हैं। वो इन इलाकों के बुनियादी ढांचे की तरक्की और खिदमत की फराहमी पर सरमायाकारी भी करते हैं। लिहाजा तलोर का शिकार बाहमी ताल्लुकात के फरोग के लिए फायदेमंद भी है। ताहम माजी में इस परिंदे के शिकार पर सरकारी तौर पर पाबंदी आयद की गई, जब 2014 में एक सरकारी रिपोर्ट मंजर आम पर आई, जिसके मुताबिक एक सऊदी शहजादे ने अपने 21 रोजा दौरे के दौरान 2000 से ज्यादा परिंदों का शिकार किया। बाद में शिकार पर पाबंदी के बावजूद हुकूमत अमीर शेखों के लिए सालाना 25 से 35 परिंदों के शिकार का खुसूसी इजाजतनामा भी जारी करती रही, जिसमें अब परिंदों की तादाद बढ़ाकर 100 कर दी गई है। इस इजाजतनामे के मुताबिक ये लोग फिक्स कोटे के पेशे नजर सर्दियों में शिकार कर सकते हैं। इसके बावजूद अमीर शेख बसा औकात कोटे से तजावज कर जाते हैं। इनका शिकार खुफिया लेकिन मुतनाज़े होता है। इसके बाद एक बार फिर अगस्त सन 2015 में सुप्रीम कोर्ट की जानिब से तलोर के शिकार पर मुकम्मल पाबंदी के बाद हुकाम की जानिब से अरब अमीरजादों को तीतर के शिकार करने की इजाजत दी गई थी। बाद में हुकूमती नुमाइंदों और बैरून मुल्क से आने वाले शहजादों में एक मुआहदा हुआ कि उन्हें इन परिंदों के शिकार की आसानी से इजाजत दी जाए। लिहाजा इस काम के लिए मुकामी लोगों का इंतखाब किया गया, जिनको अच्छी खासी रकम देकर इस बात के लिए तैयार किया गया कि जिन जगहों पर तलोर पाए जाते हैं वहाँ की निशानदही और हिफाजत करें, ताकि बैरून मुल्क से आने वाले शहजादे बआसानी इनका शिकार कर सकें। फिर एक ऐसा वक्त भी आया कि हुकूमत की जानिब से तलोर के शिकार को मशरिक़ वुस्ता के हुक्मरानों के साथ पाकिस्तान के ताल्लुकात में बुनियादी जुज़ करार देने के बाद सुप्रीम कोर्ट ने तलोर के शिकार से पाबंदी हटा ली थी। लेकिन अरब शहजादों के इस शौक का कफारा बलूचिस्तान के मुकामी लोगों को अदा करना पड़ता है, जैसे इनके यहाँ मुकामी और नायाब परिंदे का कम हो जाना और बैरून मुल्क से आने वाले बड़े बड़े वफूद की आमद से मुकामी फसलों को नुकसान पहुँचना, जिनमें से सबसे अहम फसल चने की फसल है, जो थल के सहरा में बारिश वाले मिट्टी के टीलों पर परवान चढ़ती है, जिसमें सैकड़ों अफराद की मेहनत भी शामिल होती है। बीज लगाने से लेकर कीड़ों से बचाव की अद्वियात तक और आम देखभाल में सैकड़ों घंटे सर्फ होते हैं। बलूचिस्तान के मुकामी किसानों का इस बारे में कहना है कि अगर तलोर का जोड़ा आपकी जमीन पर अपना घोंसला बना लेता है तो पुलिस और रहनुमाई करने वाले आपको वहां जाने से रोक देते हैं जब तक शहजादा उनका शिकार नहीं कर लेता। इसमें कई दिन भी लग जाते हैं और कभी कभार कई महीने भी। यहाँ दूसरी बड़ी मुसीबत शिकारियों की जानिब से सड़क से हटकर गाड़ियाँ चलाना है, क्योंकि वो शिकार की तलाश में अपनी दर्जनों गाड़ियों पर बाहर निकलते हैं और कई किलोमीटर तक अपने शिकार
شکار کا پیچھا کرتے ہیں، جس سے اطراف میں کاشت سبزیاں بھی متاثر ہوتی ہیں۔ لیکن حکومت ان تمام مسائل سے باخبر ہونے کے باوجود یہ موقف اختیار کیے ہوئے ہے کہ خلیج عرب سے آنے والے امیر شکاری شکار کرنے والے علاقوں کے لیے بھاری سرمایہ کاری ساتھ لاتے ہیں۔ اب اس موقف میں سچائی کتنی ہے اس کا فیصلہ تو نہیں ہو سکتا، لہٰذا جو شہزادے پاکستان میں تلور کے شکار کے لیے آتے ہیں وہاں ان کو حکومت کی اجازت نامے کے ساتھ ساتھ ادارے کی مقررہ فیس $1,00,000 بھی دینی پڑتی ہے، اور شکار میں استعمال ہونے والے فالکن کی فیس بھی $100 فی پرندہ جمع کروانی پڑتی ہے۔ تو یہ تو تھی پاکستان میں اس نایاب پرندے کی اہمیت، دستیابی اور پاکستان کو ملنے والی سرمایہ کاری۔ جہاں یہ پرندے اپنی نسل اور دور دراز علاقوں سے پاکستان میں ہجرت کرنے سے مشہور ہیں، وہیں ان کی موجودگی پاکستان کو بھی ایک سرمایہ کاری دے جاتی ہے، اور پاکستان میں ان پرندوں کی موجودگی دیگر دوسرے ممالک کو پاکستان آنے پر مجبور کرتی ہے اور اس ملک کی اہمیت کو بھی دنیا بھر میں بڑھاتی ہے۔ Please subscribe channel 9 News Web TV and don't forget to click the bell icon. Thanks.